आज हम आपको मत्स्यासन का अभ्यास कराने जा रहे हैं। पीठ के बल लेट कर किया जाने वाला यह आसन है। देखिए कैसे करते हैं। एड़ी पंजे मिलाएं। अब लेटे लेटे पद्मासन लगाना है। ये आपका पद्मासन लग गया और दोनों हाथों से जो है अपने दोनों पैरों के अंगूठे पकड़ने हैं और घुटने आसन पर इस तरह से। रीढ़ खींची हुई है, हमारा सर्वाइकल वाला क्षेत्र प्रभाव में आ रहा है, घुटने मजबूत होते हुए। अब दूसरे चरण में क्या करते हैं, हम सिर के मध्य वाले भाग को आसन पर लगा देते हैं इस तरह से और फिर अंगूठा पकड़ देते हैं और ये कोणीय आसन पर फेफड़े मजबूत होते हुए शवासन की स्थिति।